मेरी 20 साल की पॉलिटिक्स में हुआ क्या है। मैं एक पाकिस्तान का वो खुशकिस्मत पाकिस्तानी हूं जिसको अल्लाह ने सब कुछ दिया था, नाम था, शोहरत थी, सब कुछ था क्रिकेट की वजह से। मैं पॉलिटिक्स में आया एक पॉइंट एजेंडा पे कि पाकिस्तान में करप्शन पॉलिटिक्स को तबाह कर रही है। मैंने जब करप्शन की बात की तो मुझे जाती टैक्स, जातियात के ऊपर एक उस फैमिली से औरत मुसलमान होकर पाकिस्तान आई जिसको वहां इतनी तनकीद हुई कि तुम मुसलमान हो गई हो, तुम्हें वो औरतों के क्या जुल्म होता है वगैरह वगैरह, पूरे आर्टिकल उसके ऊपर लिखे। वो वहां से मुसलमान होकर पाकिस्तान आई। इलेक्शन की कैंपेन जब हुई 97 में, उसको यहूदियों का एजेंट बना दिया, मुझे यहूदियों का एजेंट बना दिया, एक बाहर से औरत को मुसलमान करके यहां लाना। मैं ये सवाल पूछता हूं कि एक तो होता है पॉलिटिक्स के आप किसी इश्यूज पे बात करें, एक तो उसके ऊपर अटैक शुरू हो गया। दूसरा, स्पीकर साहब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि देखें, आप प्लीज, मैं आपसे रिक्वेस्ट इसलिए करता हूं कि मैं आपसे सिर्फ इश्यूज पे बात करूंगा जो मेरा फर्ज है, मेरा हक है एज ए पोलिटिकल एक ऑपोजिशन जिसने सेकंड लार्जेस्ट वोट लिया। आप सुने, मैंने आपके प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर की है, हमने आराम से चुप करके सारी तकरीर सुनी। मैंने तो कुछ नहीं, हमारी पार्टी ने कुछ नहीं कहा। और ये याद रखिए कि अगर आप ये ट्रेडिशन सेट कर देंगे तो प्राइम मिनिस्टर से तो वैसे ही पढ़ के तकरीर मुश्किल से होती है, वो तकरीर करेंगे कैसे यहां आके हॉल के अंदर। मुझे मौका दें बात करने का, मेरा ये राइट है। मैं